भारत में जहां संगीत हर किसी को पसंद है, बोट ने अपनी एक अलग पहचान बनाई है। बोट एक ऐसा ब्रांड जो युवाओं की पसंद बन गया है। इसकी शुरुआत हुई 2016 में, जब दो दोस्त अमन गुप्ता और सामेर मेहता ने मिलकर एक सपना देखा, एक ऐसा ब्रांड बनाना जो हर भारतीय को सस्ते और स्टाइलिश ऑडियो प्रोडक्ट्स दे सके। अमन, जो सीए और बिजनेस ग्रेजुएट थे, उन्हें बिजनेस की अच्छी समझ थी। वहीं सामेर एक डिजाइनर, प्रोडक्ट्स को आकर्षक बनाना जानते थे। दोनों ने अपनी अपनी खूबियों को मिलाकर बोट की शुरुआत की। उनका लक्ष्य था ऐसे प्रोडक्ट्स बनाना जो दिखने में तो अच्छे हों, लेकिन कीमत में ज्यादा महंगे ना हों। उन्होंने शुरुआत की चार्जिंग केबल्स और पोर्टेबल स्पीकर्स से। उनका मानना था कि भारतीय बाजार में अच्छे और किफायती ऑडियो प्रोडक्ट्स की कमी है, और उनकी यह बात बिल्कुल सही निकली। जल्द ही बोट के प्रोडक्ट्स युवाओं के बीच काफी लोकप्रिय हो गए। बोट की कहानी सिर्फ एक ब्रांड की कहानी नहीं है, बल्कि यह कहानी है दो दोस्तों की, जिन्होंने अपने सपनों को हकीकत में बदलने की ठान ली थी। हर सफलता की कहानी में संघर्ष जरूर होता है। बोट के लिए भी यह सफर आसान नहीं था। बाजार में पहले से ही कई बड़ी कंपनीज मौजूद थीं, मुकाबला कड़ा था और ग्राहकों को अपनी तरफ खींचना बहुत बड़ी चुनौती थी। सबसे बड़ी चुनौती थी अपनी पहचान बनाना। ग्राहकों को बोट पर भरोसा दिलाना आसान नहीं था। उस समय बाजार में विदेशी ब्रांड्स का राज था। इसके अलावा ऑनलाइन बिक्री का चलन अभी नया नया ही शुरू हुआ था। बोट को अपनी ऑनलाइन पहचान मजबूत करनी थी और ग्राहकों तक पहुंचने के लिए नए रास्ते खोजने थे। लेकिन बोट के संस्थापकों ने हार नहीं मानी। उन्होंने इन चुनौतियों को अपने लिए मौका बना लिया। बोट ने अपनी रणनीति में कुछ अलग ही किया। उन्होंने क्वालिटी पर ध्यान दिया, लेकिन कीमतों को कम रखा। उन्होंने ऐसे प्रोडक्ट्स बनाए जो दिखने में अच्छे लगें और युवाओं को पसंद आए। उन्होंने मार्केटिंग का तरीका भी बदला। उन्होंने बड़े सितारों की बजाय सोशल मीडिया और युवा आइकॉन्स के साथ काम किया। इससे उन्हें युवाओं से सीधे जुड़ने में मदद मिली। बोट ने टेक्नोलॉजी में भी नए नए प्रयोग किए। उन्होंने अपने प्रोडक्ट्स में लेटेस्ट फीचर्स और अच्छी साउंड क्वालिटी दी। ग्राहकों की राय पर ध्यान देना और प्रोडक्ट्स को और बेहतर बनाते रहना उनकी सफलता का राज बना। बोट ने दिखा दिया कि नया सोचने और सही रणनीति से बाजार में अपनी जगह बनाई जा सकती है। बोट के सफर में कई ऐसे पड़ाव आए जिन्होंने उन्हें सफलता की सीढ़ी चढ़ने में मदद की। 2017 में उन्होंने अपने पहले वायरलेस ईयरफोन्स लॉन्च किए जो ग्राहकों को बहुत पसंद आए। 2018 में बोट भारत का सबसे ज्यादा बिकने वाला ईयरफोन ब्रांड बन गया। यह उनके लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी। उन्होंने 2020 में स्मार्ट वॉचेस और दूसरे पहनने वाले गैजेट्स भी लॉन्च किए, जिससे उनके प्रोडक्ट्स की लिस्ट और भी बड़ी हो गई। बोट की सफलता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि 2021 में उनकी कंपनी की कीमत $1 बिलियन से ज्यादा आंकी गई और वे एक यूनिकॉर्न स्टार्टअप बन गए। आज बोट भारतीय बाजार में एक बड़ा नाम है। वे भारत के नंबर 1 ईयरवेयर ब्रांड हैं और ऑडियो मार्केट में उनका दबदबा है। उनकी सफलता का राज है कम दामों पर अच्छे प्रोडक्ट्स और जोरदार मार्केटिंग। बोट ने दिखाया है कि भारतीय ब्रांड्स भी बड़ी बड़ी कंपनियों को टक्कर दे सकते हैं। उन्होंने न सिर्फ बाजार में अपनी जगह बनाई है, बल्कि लाखों भारतीयों का भरोसा भी जीता है। बोट की नजर अब भविष्य पर है। वे नए नए प्रोडक्ट्स लॉन्च कर रहे हैं और अपनी पहुंच बढ़ाने के लिए नए बाजारों में जा रहे हैं। उनका लक्ष्य है भारत का सबसे बड़ा कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांड बनना। बोट की कहानी बहुत ही प्रेरणादायक है। ये कहानी बताती है कि कैसे जुनून, मेहनत और सही रणनीति से सपनों को हकीकत में बदला जा सकता है। बोट ने भारत में एक नई क्रांति की शुरुआत की है और उनके भविष्य के सफर पर पूरी दुनिया की नजर है।